दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से भी आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ बहुत कम आ रहा है और इस वजह से आप बहुत परेशान हो, तो भाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने किसी भी फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को तेज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस सेटिंग्स को करने के बाद आप अपने किसी भी फ़ोन के स्पीकर को 500 गुना तक बूस्ट कर सकते हो और जो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो पहले से भी तेज आवाज़ करेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं टेक शिवम सोनी यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फ़ोन के स्पीकर को 500 गुना तक कैसे बूस्ट कर सकते हो ताकि जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज़ करे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन करना है। ठीक है, ओपन करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है और यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हियरिंग और फिजिकल का। ठीक है, तो जो हियरिंग वाला ऑप्शन है ना 3rd नंबर पर, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। ठीक है, टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है मोनो ऑडियो। यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फ़ोन में बंद होता है और इस वजह से क्या होता है कि जब आप नया फ़ोन लेते हो तब तो आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ अच्छा आता है, लेकिन जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे आपके फ़ोन के स्पीकर भी आवाज़ बहुत कम करता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है। ठीक है, ऑन करने के बाद यहाँ पर आप ऑडियो बैलेंस भी कर सकते हो, लेफ्ट या राइट। यहाँ पर आपको जितना रखना है उतना आप रख सकते हो, नहीं तो इसे बीच में ही छोड़ देना। ठीक है, इससे क्या होगा कि जो आपके फ़ोन का स्पीकर है जैसे नया में आवाज़ कर रहा था वैसे ही आपके फ़ोन का स्पीकर आवाज़ करेगा। ठीक है, जैसे नया में कर रहा था ना वैसे ही करेगा। लेकिन अगर आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को 500 गुना तक बूस्ट करना है, यानी कि बिल्कुल तेज करना है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर चले आना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के अंदर एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। ज़्यादा बड़ा एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ 2 या 3 MB का है। ठीक है, डायरेक्टली उस एप्लीकेशन को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ये इतना ही ओपन होगा, हाँ ठीक है, जितना मेरे फ़ोन में ओपन हुआ है उतना आपके फ़ोन में भी होगा। लेकिन ये जो एप्लीकेशन है ना वो आपकी फ़ोन के स्पीकर को 500 गुना तक बूस्ट कर देगा, बिल्कुल तेज आवाज़ करेगा आपका स्पीकर। तो यहाँ पर आपको कैसे सेटिंग करना है थोड़ा ध्यान से देखना। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। ठीक है, और सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पर आपको 100% नहीं करना है, यहाँ पर आपको 80% कर देना है। ठीक है, उसके बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर चले आना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर आपको 20% करना है। ठीक है, जो बूस्ट वाला ऑप्शन है ना यहाँ पर आप 20% करना। उसके बाद आप अपने फ़ोन में एक गाना बजाना। ठीक है, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर बूस्ट हो गया है तब तो आपको कुछ नहीं करना है, अगर फिर भी नहीं होता है तो यहाँ पर आप 40% कर देना। ठीक है, उसके बाद आप अपने फ़ोन में एक गाना बजाना, तब जो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना वो बिल्कुल तेज़ आवाज़ करेगा। और लेकिन और भी आपको तेज़ आवाज़ चाहिए तो यहाँ पर आप 80% कर देना। ठीक है, इसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना वो 500 गुना तक बूस्ट हो जाएगा और बिल्कुल तेज़ आवाज़ करेगा आपका फ़ोन। आपका कोई भी फ़ोन हो, किसी भी कंपनी का फ़ोन होगा, ये सभी फ़ोन में एप्लीकेशन काम करेगा और जैसे मैं आपको बताया हूँ वैसे आप अपने फ़ोन में करना। ठीक है, डायरेक्टली यहाँ पर आप 80% मत करना, नहीं तो जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो डैमेज भी हो सकता है। यहाँ पर सबसे पहले 20% करना, उसके बाद 40% करना, उसके बाद 80% करना। ठीक है, उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज़ हो जाएगा। तो यही एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा कहाँ,
डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है गोडेव, ठीक है। और इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है और जैसे जैसे मैंने आपको सेटिंग बताया है वैसे आप अपने फ़ोन में करना। उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल 500 गुना तक तेज हो जाएगा। तो यही सेटिंग्स आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट जरूर बताना। आई होप कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो। वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।